अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम बनाएंगे मज़ेदार सी चिकन फिलिंग जो कि आप समोसों के लिए, चिकन पैटीज़, बर्गर, चिकन पॉकेट्स, चिकन ब्रेड के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने एक कढ़ाई ली है, जिसमें ऑयल ऐड किया। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो 3 मीडियम साइज़ के हमने प्याज लिए हैं, वो बारीक चॉप कर लिए हैं। जब प्याज सौते हो जाएंगे हल्के से तो हम इसमें 1 चम्मच है लहसुन अदरक पेस्ट ऐड करेंगे। लहसुन अदरक पेस्ट ऐड करने के बाद 250 ग्राम हमने बॉइल्ड श्रेडेड चिकन लिया है, वो ऐड करेंगे हम इसमें। इसको थोड़ा सा कुक करने के बाद हम इसमें 2 चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे और 2 ही चम्मच चिली सॉस के ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसे कुक करेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे। चिकन तो हमारा पहले ही बॉईल किया हुआ है। अब हम इसमें 2 कैप्सिकम ऐड करेंगे बारीक चॉप करके। आप अपनी मर्ज़ी से जो चाहें वेजीज इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने कैप्सिकम लिए। अब हम इसमें बेसिक से स्पाइसेस ऐड करेंगे। 1 चम्मच सॉल्ट लिया मैंने, गरम मसाला पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया है, खुश्क धनिया जो होता है, और ब्लैक पेपर 1 स्पून ऐड किए मैंने इसमें। सारे स्पाइसेस जो है मिक्स करेंगे। उसके बाद में चिकन फिलिंग का टेस्ट इन्हांस करने के लिए अब हम इसमें 1 स्पून जो है वो ऑरिगेनो ऐड करेंगे। ऑरिगेनो ऐड करने के बाद मैंने चिकन जो बॉईल किया उसकी यखनी रखी हुई थी वो ऐड करेंगे। उससे फ्लेवर और भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाएगा चिकन फिलिंग का। और इसको खुश्क करेंगे हम। इसके बाद हम इसमें 2 चम्मच मैदा ऐड करेंगे और मैदा ऐड करके इसको मिक्स करेंगे अच्छे तरीके से। फिर हम इसमें 1 कप दूध का ऐड करेंगे और बराबर हम इसमें चम्मच चलाते जाएंगे। जब हमारी फिलिंग जो है वो थिक हो जाएगी और ये दूध जो है वो अच्छे से खुश्क हो जाएगा तो हमारी फिलिंग जो है वो रेडी है। लास्ट पे जब हमारी फिलिंग जो है वो ठंडी हो जाएगी तो हम इसमें केचप ऐड करेंगे, मेयोनीज़ ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर